बार बार बीमार पड़ रहे हो, इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हो तो ये काढ़ा देखो। मैं हूँ अदरक, मैं गले की परेशानी कम करता हूँ और शरीर को गर्म रखता हूँ। मैं हूँ तुलसी, मैं इम्यूनिटी मजबूत करती हूँ और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती हूँ। मैं हूँ काली मिर्च, मैं इम्यूनिटी को एक्टिव करता हूँ और सर्दी जुकाम से बचाता हूँ। मैं हूँ दालचीनी, मैं बैक्टीरिया से लड़ता हूँ और काढ़े को पावर देता हूँ। मैं हूँ शहद, मुझे आखिर में मिलाओ, मैं इम्यूनिटी बढ़ाता हूँ और स्वाद बेहतर बनाता हूँ। सबको उबाल कर आखिर में शहद मिलाओ, ये है इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। ऐसे ही नेचुरल टिप्स के लिए डेज़िफिट लाइफ को फॉलो करो।